राधे राधे। तो चलो मैं दिखाती हूँ आज मैं लंच और टिफ़िन में क्या बना रही हूँ। तो मुझे बनाने हैं पनीर के पराठे और साथ में मुझे बनानी है अरबी की सब्ज़ी। अरबी मैंने उबाल के साइड में रख ली है। अब इसी को सूखे मसालों के साथ तड़का लगाते हैं। तो पहले पनीर की प्रिपरेशन तैयार कर लेते हैं। इसमें डालेंगे प्याज और मैंने इसी के साथ हरी मिर्च काट ली थी प्याज में ही, थोड़ा सा हरा धनिया और वही घर के बेसिक से मसाले, धनिया पाउडर, नमक, मिर्ची। आप अपने स्वाद अनुसार मसाले रख सकते हैं, चटपटा खाएं या फीका खाएं। स्टफिंग तो हो गई रेडी। अब चलो अरबी छीलते हैं क्योंकि बनानी है सूखी अरबी। तो अरबी छील के मैंने काट ली है। इसी के लिए लेते हैं कुछ सूखे मसाले जैसे धनिया, मिर्ची, हल्दी, थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक। तो चलो बनाते हैं अरबी की सब्जी। इसी में ऐड करेंगे सारे सूखे मसाले। लो फ्लेम पे इसको 5 से 10 मिनट के लिए भून लीजिएगा